बिस्मिल्लाह। दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर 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 शाना ऊंचिया तेरी पीरा शाना ऊंचिया तेरी पीरा हो बन दूर हनेरियां पीरा हो बन दूर हनेरियां पीरा हो आसा है बनेरियां पीरा सुन ले अरजा मेरियां पीरा इको बिरद है दम दम अली अली इको बिरद है दम दम अली अली इको बिरद है दम दम अली अली बिरद है दम दम अली अली हो सखी लाल कलंदर मस्त मस्त सखी लाल कलंदर मस्त मस्त हो सखी लाल कलंदर मस्त मस्त सखी लाल कलंदर मस्त मस्त ओ झूले लाल कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर आखी जमलगा तू अली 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 आखी जमलगा तू अली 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 आखी जमलगा सच्ची अपने मन लेणगे आखी जमलगा सच्ची अपने मन लेणगे आज नहीं तो कल सारे अली अली कहणगे मस्त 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 दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर। Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी पठान सीरीज़ सीज़न 2023 की फर्स्ट वीडियो है और जो आप नगीना अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं माशाल्लाह से इस बच्चे का नाम सिम्बा है। 100% गुलाबी कोटा, बॉडी लेंथ, झालर, सिक्का, ओवरऑल क्वालिटी अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार की शान है जो इस कदर खूबसूरती अता करता है। बेशक हाइट से ज़्यादा जब बच्चा लेंथ में होता है तो उसकी बात ही कुछ अलग होती है। ये बच्चे की हाइट अप्रॉक्सीमेटली 38.5 इंच होगी, लेकिन जो झालर और माशाल्लाह से चेस्ट की ब्रॉडनेस और बादशाह था बॉडी लेंथ का, और अगर आप थोड़ा गौर करें तो आपको इसके मसल्स विजिबल दिखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरती, कलर कॉम्बिनेशन, लंबे कान, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप बच्चे को देख सकते हैं। आपके स्क्रीन के ऊपर है माशाल्लाह अप्रॉक्सीमेटली 115 से 118 केजी बॉडी वेट, और जब वेट पेट से ज़्यादा चेस्ट की ब्रॉडनेस और मसल्स में होता है तो बच्चे का अंदाज और क्वालिटी एक नेक्स्ट लेवल पे चले जाती है। ऐसे मुंह से खाए बच्चों के साथ खेलने का मज़ा ही कुछ और है। बस परवरदिगार से दुआ है कि इस बच्चे की कुर्बानी परवरदिगार कबूल करें। एट लास्ट थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो और इंशाल्लाह जल्द मिलते रहेंगे। अल्लाह हाफिज़।